Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Sometimes what happens is you cover a whole chapter and then you realize that there is one topic which was the basic topic which you have not covered. So thanks to all my students who have requested for this topic, and that's called leader versus manager. I have completely covered all the theories of leadership, jiski sare lectures ke description mein aapko links mil jayenge. Ek bar aap sare ke sari series aap dekh sakte hain. But what has happened is ki ye particular topic mujhse miss out ho gaya tha, but तो स्टूडेंट्स ने रिक्वेस्ट किया, तो आज आपकी रिक्वेस्ट पर इस टॉपिक को शुरू करेंगे. सो लेट्स बिगिन एंड आई विल बी एक्सप्लेनिंग यू इन अ वेरी सिंप्लीफाइड मैनर. मैं बहुत सिंपल तरीके से इसको समझाने की कोशिश करूंगा और ये पीडीएफ भी आपको बताऊंगा कि आप कहां से इसको डाउनलोड कर सकते हैं. तो लेट्स बिगिन. सो लेट्स टॉक अबाउट द फर्स्ट डिफरेंस. द पहला डिफरेंस है, दैट इज कॉल्ड लीडर क्रिएट अ विजन वेयर एज मैनेजर्स क्रिएट गोल्स. अब इसके थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन में जाते हैं कि यहां पर मैं क्या बोलना चाहता हूं. Leaders paint a picture of what they see as possible and inspire and engage their people to turning their vision into reality. So basically leader ka role kya hai? Leader ka role hai ki wo ek picture ko imagine karta hai, ek picture apne dimag mein sochta hai, ek visionary approach hoti hai uski, aur wo logo ko inspire karta hai aur unko engage karta hai us picture ko completely tarah se create karne mein. Anything which is in his vision gets converted into a reality. कोई भी ऐसी चीज जो किसी ने सोची भी नहीं होती, उस चीज को वो रियलिटी में कन्वर्ट करा देता है. दैट इज व्हाट द पावर ऑफ अ लीडर इज. दे थिंक बियॉन्ड व्हाट इंडिविजुअल्स डू. जितने भी लोग उनके आसपास होते हैं वो उनसे बियॉन्ड देख सकते हैं. फॉर एग्जाम्पल, इफ आई कैन लुक अप टू अ वॉल, ही कैन लुक बियॉन्ड अ वॉल. सो लीडर इज समवन हु कैन लुक बियॉन्ड द वॉल. वो लोगों से कुछ अलग होते हैं. दे एक्टिवेट पीपल टू बी अ पार्ट ऑफ समथिंग बिगर. वो कई बार लोगों को रियलाइज कराते हैं, लोगों को बताते हैं कि कोई भी चीज कितनी बड़ी हो सकती है और कितना उस चीज का इंपॉर्टेंस हो सकता है, और बिकॉज ऑफ दैट लोग भी उनसे इंस्पायर हो जाते हैं और उनके विजन का पार्ट बनते हैं. दे नो दैट हाई फंक्शनल टीम कैन अकम्प्लिश लॉट मोर वर्किंग टुगेदर देन इंडिविजुअल्स वर्किंग ऑटोनोमसली. कहने का मतलब क्या है कि लीडर इस बात को अच्छी तरह से समझता है दैट अगर आप अकेले काम करेंगे तो ऑब्वियसली आप उतनी काम को पूरा नहीं कर पाएंगे, बट एज अ टीम इफ यू आर वर्किंग टुगेदर देन व्हाट विल हैपन, यू विल बी एबल टू अचीव ऑल द गोल्स, इवन लुक विच कुड बी वेरी डिफिकल्ट टू अचीव व्हेन यू आर वर्किंग इंडिविजुअली. ऑन द अदर साइड, व्हाट इज मैनेजर्स आर डूइंग, मैनेजर्स फोकस ऑन सेटिंग, मेजरिंग एंड अचीविंग गोल्स. सो व्हाट मैनेजर्स डू, दे डोंट बेसिकली वर्क ऑन विजन, दे जस्ट सेट अप गोल्स and they try to achieve those goals. They control the situations to reach to exceed their objectives. So basically what they do, they try to control the situation, they try to create a goal, they try to maintain the resources and try to make sure that the goal is achieved. So basically if in a nutshell I would like to explain that leaders are the one who are creating a vision, and from those visions we create smaller goals which managers helps us in accomplishing it, right? So let's move to the second difference, and the second difference is leaders are change agent whereas managers maintains a status quo, right? Let's get into details. Leaders are proud disruptors, innovation is their mantra. Kehne ka kya matlab hai ki jo leaders hote hain wo disruptors hote hain. Disruptors ka matlab hai wo kisi bhi field mein ho, either in politics, either in economics, either in business, wo kuch naya karne mein believe karte hain. इनोवेशन ही उनका मंत्र होता है. दे एम्ब्रेस चेंज एंड नो दैट इवन इफ द थिंग्स आर वर्किंग, दे कुड बी बेटर वे ऑफ फॉरवर्ड. कहने का मतलब यह है कि दैट जो लीडर होता है वो कई बार क्या होता है, चीजें बिल्कुल स्मूथ चल रही होती है, सब सही चल रहा होता है, ठीक है, तो लीडर लेकिन तब भी ये सोचता है कि क्या जो हम कर रहे हैं, क्या इससे भी बेटर कोई तरीका हो सकता है, क्या इससे भी कोई अच्छा तरीका हो सकता है इस चीज को अचीव करने का. दैट इज वेयर इनोवेशन कम्स फ्रॉम, राइट? तो आप And they understand and accept the fact that change to the system often create waves. Plus, ये भी बात हमें समझनी पड़ेगी कि जब भी आप कोई change लाने की कोशिश करेंगे तो उसमें resistance बहुत देखने को मिलेगा, काफी सारी problems आएंगी, but आपको ये भी पता है कि without a change, innovation can't happen. Innovation तभी हो सकता है जब कुछ बदलेगा, और वो तभी बदलेगा जब आप realize करेंगे कि whatever you are doing right now can be changed and can be done in a different way also. Managers stick with what works, refining systems, structures, processes and make them better. So managers ka kya kaam hai? Managers kya karte hain? Wo systems ko chhedte nahi hai. Jaisa system chal raha hai, jis tarah se kaam kar raha hai, bas usi par kaam karte hain. Jo routine activities hoti hain usko completely fine karte hain. Agar system mein koi problem aati hai to usko refine kar dete hain. Koi structure ka issue aata hai to usko theek kar dete hain. बट अल्टीमेटली वो कभी भी कोई बहुत ज्यादा चेंज लाने में बिलीव नहीं करते. वो स्टेटस क्यू सिचुएशन में बिलीव करते हैं कि जो जैसा चल रहा है उसको वैसे ही रहने दो, अदरवाइज व्हाट विल हैपन, द वेव्स विल राइज. तो वेव्स को वो कंट्रोल करना चाहते हैं, वो लाना नहीं चाहते, वो चेंज पसंद नहीं करते. ऑन द अदर साइड, लीडर्स को रेगुलरली चेंज अच्छा लगता है,
right? Let's move to the third difference. And the third difference are leaders are unique, managers copy. Leaders जो भी करते हैं यूनिक तरीके से करते हैं, on the other side managers कॉपी करते हैं. कैसे करते हैं, एग्जाम्पल लेते हैं. Leaders are willing to be themselves. They are self-aware and work actively to build their unique and differentiated personal brand. Leader क्या करता है, लीडर अपने आप को पुश करता है, उसको सेल्फ अवेयरनेस होती है, वो अपने आप को बैक करता है, सेल्फ कॉन्फिडेंट होता है, बिकॉज वो जानता है कि हमें कुछ यूनिक करना है, हमें अपने आप को पर्सनली ब्रांड करना है एज अ लीडर, और तभी ऑर्गेनाइजेशन आगे बढ़ सकती है. दे आर कंफर्टेबल इन देयर ओन शूज एंड विलिंग टू स्टैंड आउट. कहने का मतलब ये है कि वो हमेशा कुछ ना कुछ ऐसा करते हैं जिससे वो अपने आप को स्टैंड आउट कर सके, चाहे वो चीज कुछ समय के लिए पॉजिटिव लगे, चाहे वो निगेटिव लगे, बट चेंज इज वॉट इज देयर बिलीफ इज. और वो हमेशा अपने आप को यूनिक करने की कोशिश करते हैं. दे ट्राई टू क्रिएट सम काइंड ऑफ यूएसपी, सम काइंड ऑफ यूनिक सेलिंग पॉइंट जो शायद मैनेजर्स में आपको नजर ना आए. दे आर ऑथेंटिक एंड ट्रांसपेरेंट. लीडर की एक और अच्छी बात क्या होती है कि वो बहुत ऑथेंटिक होते हैं और ट्रांसपेरेंट होते हैं. वो लोगों को बताते हैं कि वॉट एग्जैक्टली दे आर डूइंग एंड वॉट इज देयर विजन, एंड दैट इज वॉट एन ऑब्जेक्टिव ऑफ अ लीडर इज, एक्चुअल लीडर इज. मैनेजर्स मिमिक द कॉम्पिटेंसीज एंड बिहेवियर दे लर्न फ्रॉम अदर्स एंड अडॉप्ट देयर लीडरशिप स्टाइल रादर देन डिफाइनिंग इट. लीडर्स अपने स्टाइल को बनाते हैं, क्रिएट करते हैं, रादर देन जो फॉलोअर्स हैं, जो मैनेजर्स हैं, वॉट दे डू, दे जस्ट कॉपी. वो कॉपी करते हैं किसी को, उनको किसी का आइडिया अच्छा लगा तो वो किसी के आइडिया को कॉपी कर लेते हैं, किसी का स्टाइल अच्छा लगा तो उसके स्टाइल को कॉपी कर लेते हैं, किसी का बिहेवियर अच्छा लगा तो उस बिहेवियर को कॉपी कर लेते हैं, किसी की कॉम्पिटेंसीज उन्हें पसंद आ रही है तो उन कॉम्पिटेंसीज को बिल्ड करने लग जाते हैं, रादर देन थिंकिंग आउट ऑफ द बॉक्स. सो दे डोंट थिंक आउट ऑफ द बॉक्स, वेयर द लीडर ऑलवेज थिंक आउट ऑफ द बॉक्स. सो दैट इज वॉट द थर्ड डिफरेंस इज. लेट्स टॉक अबाउट द नेक्स्ट डिफरेंस. द नेक्स्ट डिफरेंस इज लीडर टेक रिस्क एंड मैनेजर कंट्रोल रिस्क. वेरी वेरी इंपॉर्टेंट डिफरेंस, राइट. लीडर क्या करता है, लीडर इज विलिंग टू ट्राई न्यू थिंग्स एंड इवन दे इफ मे फेल मिजरेबली. कहने का मतलब क्या है, लीडर ऑब्वियसली लीडर लगातार कुछ नया कर रहा है, कुछ चेंज करने की कोशिश कर रहा है, तो वहां पर कंप्लीट पॉसिबिलिटी है कि आप फेल हो सकते हैं. इनफैक्ट लीडर को पहले से ये पता होता है कि इफ इज ट्राइंग 900 थिंग्स, उसमें 100 थिंग्स में से उसका 90 चीजों में उसको फेलियर मिले, बट कोई 10 चीजें होंगी जो डिसरप्ट कर देंगी पूरी इंडस्ट्री को. सो दैट इज व्हाट द लीडर इज. तो लीडर इस बात को समझता है एंड दे नो दैट द फेलियर इज ऑफन अ स्टेप टू पार्ट टू सक्सेस. प्लस वो ये भी जानते हैं और हम ये सब जानते हैं कि अगर फेलियर्स मिल रहा है दैट मीन्स सक्सेस इज नियर बाय, राइट. तो हम हमेशा कहते हैं दैट फेलियर्स आर द सीड्स टू सक्सेस, राइट. तो इन दैट सिचुएशन हमें इस बात को समझना पड़ेगा, इफ विल नॉट फेल हाउ विल बी एंजॉइंग द सक्सेस, हम सक्सेस को कैसे एंजॉय करेंगे. Now that is what the competency of a leader is. Manager work to minimize risk. On the other side, managers क्या करते हैं, वो risk को minimize करने की कोशिश करते हैं. तो रिस्क को मिनिमाइज करने का मतलब क्या है, दे विल नॉट ट्राई एनीथिंग न्यू, दे विल नॉट इनोवेट एनीथिंग. वो कुछ भी नया नहीं करेंगे, वो जिस तरह से इक्विलिब्रियम सिस्टम चल रहा है उसी तरीके से उसको चलते देंगे, ठीक है. दे विल अवॉइड और कंट्रोल प्रॉब्लम्स रादर देन एम्ब्रेसिंग देम. लीडर क्या करता है, प्रॉब्लम्स को एम्ब्रेस करता है, इवन द फेलियर्स आर बीइंग सेलिब्रेटेड, राइट. बट जो मैनेजर्स है वो उसको अवॉइड करता है, वो कहता है भाई ऐसा कोई भी हमें पंगा नहीं लेना जिससे कि हमें प्रॉब्लम हो, राइट. तो इससे बेटर है कि हम वो काम करें ही ना. लेट्स टेक अनदर डिफरेंस. लीडर हैज अ लॉन्ग टर्म व्यू वेयर एज अ मैनेजर हैज अ वेरी शॉर्ट टर्म व्यू. ऑब्वियस सी बात है, लीडर के पास, पहले भी मैंने आपको फर्स्ट पॉइंट बताया था दैट लीडर हैज द विजन. तो लीडर के पास चूंकि विजन है, इसका मतलब उसके पास लॉन्ग टर्म व्यू ऑब्वियसली होगा. तो लीडर हैव इंटेंशनली दे डू व्हाट दे से दे आर गोइंग टू डू, स्टे मोटिवेटेड टुवर्ड्स अ बिग ऑफन अ डिस्टेंट गोल. तो लीडर क्या करता है, गोल ही पहले बहुत डिस्टेंस का बनाता है, एक ऐसा विजन जनरेट करता है जो उस समय पर आप जैसे ही किसी को बताते हैं कि ये मैं विजन बना रहा हूं, उसी समय जो है लोग आप पर हंसने लग जाते हैं, बिकॉज उनको लगता है ये पॉसिबल ही नहीं है. लेकिन लीडर अपनी बात को ना तो सिर्फ प्रूव करता है बल्कि उसको करके दिखाता है व्हाट दे से. तो वो जिस चीज को विजन में रखते हैं उस चीज को अचीव करके दिखाते हैं, चाहे वो किसी भी कॉस्ट पर आती हो. दे रिमेन मोटिवेटेड विदाउट रिसीविंग रेगुलर रिवॉर्ड्स. ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है. इंपॉर्टेंट पॉइंट का मतलब क्या है, हमेशा नहीं है जरूरी है कि आपको आपके काम का रिवॉर्ड मिले, राइट. मैं बहुत सारी ऐसी वीडियोस बनाता हूँ जिस पर बहुत कम व्यूज आते हैं, बट उसके बावजूद भी वीडियो बनाता रहता हूँ, बिकॉज मुझे ऐसा लगता है कि अगर
10 स्टूडेंट्स भी उसको देखते हैं तो वो 10 लोगों के तो काम आ रहा है ना, तो दैट मीन्स हमेशा हम रिवॉर्ड के लिए काम नहीं करते। यही चीज लीडर के लिए भी इम्पोर्टेंट है कि वो हमेशा रिवॉर्ड के लिए काम नहीं करता। ऑन द अदर साइड जो मैनेजर्स हैं उनका हमेशा गोल जो होता है वो शॉर्ट टर्म होता है। शॉर्ट टर्म का मतलब ये है कि एक्स काम किया तो एक्स का मुझे क्या रिवॉर्ड मिलेगा, वाई काम किया तो मुझे वाई का क्या रिवॉर्ड मिलेगा। हर चीज में रिवॉर्ड ढूंढता है एंड दे ऑलवेज लुक फॉर रेगुलर एक्नॉलेजमेंट एंड रिवॉर्ड्स। उनको हमेशा किसी अपने छोटे छोटे काम का भी रिवॉर्ड चाहिए, और जहां उनको रिवॉर्ड नहीं मिलता वहीं पे वो डिमोटिवेटेड हो जाते हैं और वो आगे उस काम में कभी प्रोसीड भी नहीं करना पसंद करते। तो हर वो चीज जो आप कर रहे हैं वो जरूरी नहीं है कि रिवॉर्ड मिले, बट आप फिर भी उस काम को करते हैं बिकॉज वो आपका पैशन होता है और आपको लगता है कि आज जो मैं कर रहा हूं वो कल किसी ना किसी के काम जरूर आएगा, राइट? तो लेट्स मूव टू द नेक्स्ट डिफरेंस, एंड द डिफरेंस इज लीडर ग्रो पर्सनली एंड मैनेजर रिलाय ऑन एग्जिस्टिंग एंड प्रूवन स्किल्स। जो लीडर्स होते हैं वो अपने आप को डेवलप करने में बिलीव करते हैं, दे ऑलवेज कीप ऑन लर्निंग समथिंग न्यू। वो हमेशा कुछ ना कुछ नया सीखते रहते हैं, दे नेवर स्टैंड स्टिल, वो कभी भी खड़े नहीं होते। जैसे हम कहते हैं ना कि अगर पानी भी कहीं पे खड़ा हो जाए तो उससे बदबू आने लग जाती है, दैट इज वॉट इज वेरी इंपॉर्टेंट। याद रखिएगा लाइफ में हमेशा हमें कुछ ना कुछ सीखते रहना चाहिए, लर्निंग एबिलिटीज आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, चाहे वो किसी भी प्लेटफॉर्म से सीख रहे हो। हर चीज में कई बार मेरे स्टूडेंट्स मेरे प्रोग्राम में आते हैं, उनका पूरा फोकस सर्टिफिकेट्स के ऊपर होता है। मैं हमेशा कहता हूँ सर्टिफिकेट तो एंड रिजल्ट है, उससे पहले जो हमें लर्निंग लेनी है उस लर्निंग के ऊपर फोकस कीजिए, राइट? दे रिमेन क्यूरियस, वो हमेशा क्यूरियस रहते हैं, एंड दे रिमेन रेलेवेंट इन एवर चेंजिंग वर्ल्ड ऑफ वर्क। और ऑब्वियसली वो रेलेवेंट रहेंगे। क्यों रेलेवेंट रहेंगे? क्योंकि उन्होंने कल की तैयारी आज ही कर ली है, वो कल के बारे में आज ही सोच रहे हैं, कल कौन सी टेक्नोलॉजी आएगी, कल कौन सा नई मशीन आएगी, कल कौन सा सॉफ्टवेयर आएगा, उन सब चीजों पर वो आज ही काम करते हैं और इसी वजह से उनकी सिनेरियो प्लानिंग बहुत अच्छी होती है। ऑन द अदर साइड व्हेन वी टॉक अबाउट मैनेजर्स, दे सीक आउट पीपल एंड इंफॉर्मेशन दे विल एक्सपैंड देयर थिंकिंग। वो हमेशा उन लोगों की तलाश में रहते हैं जो लोग उनकी सोच को बड़ा कर सके, उनको नई नई चीजों के बारे में इंफॉर्म कर सके, ये सारी चीजें उनके पास होती हैं। जबकि मैनेजर की जब हम बात करें वो हमेशा ऑफर डबल डाउन ऑन व्हाट मेड देम सक्सेसफुल एंड परफेक्टिंग एग्जिस्टिंग सर्किल एंड अडॉप्ट प्रूवन बिहेवियर्स। जैसा मैंने आपको पहले भी बताया, मैनेजर करता क्या है, जो चीज ऑलरेडी प्रूवन है या जो उसको लगता है कि ये चीज से तो सक्सेस किसी ना किसी को मिला ही है, मैं उसी को फॉलो करूंगा, जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग पाथ चल रहा है मैं उसी पाथ पे चलता रहूंगा, जैसे बाकियों को सक्सेस मिला है मुझे भी मिलेगा। तो वो कभी रूट भी बदलना पसंद नहीं करते। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि हमेशा वो एग्जिस्टिंग स्किल्स पर ही बिलीव करते हैं और उसी को थोड़ा बहुत शार्पन करते रहते हैं, नई चीजों को ट्राई आउट नहीं। अगला डिफरेंस लेते हैं, लीडर्स बिल्ड रिलेशनशिप वेयर मैनेजर बिल्ड सिस्टम्स एंड प्रोसेसेस। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट अगेन, जो लीडर्स होते हैं उनका फोकस लोगों के ऊपर होता है, पीपल के ऊपर होता है, ऑल द स्टेक होल्डर्स, जितने भी स्टेक होल्डर उससे जुड़े हुए हैं वो सभी लोगों को इन्फ्लुएंस करते हैं और अपने विजन का पार्ट बनाते हैं, उनको अपना विजन समझाते हैं कि मेरा विजन क्या है और उसका हिस्सा बनो, अगर उसका हिस्सा बनोगे तो उससे क्या फायदा हो सकता है, ये वो चीज सिखाते हैं। दे नो हु देयर स्टेक होल्डर्स आर एंड स्पेंड मोस्ट ऑफ देयर टाइम विद देम। लीडर्स ऐसे नहीं होते जो अपने कमरे में अपने कैबिन में बंद रहते हैं, ये वो लोग होते हैं जो हमेशा अपने लोगों के बीच में होते हैं, अपने लोगों के साथ मिलकर काम करते हैं, उनका काम देखते हैं, उनको फीडबैक देते हैं, प्लस अपना काम करके उनको दिखाते हैं कि हम कितना अच्छा काम कर सकते हैं। They build loyalty and trust by consistently delivering their promises. Obviously, वो बार बार अपनी promises को पूरा करते हैं और उस promises के पूरा करने की वजह से लोगों का उनमें भरोसा बढ़ता है, लोगों का उनमें loyalty बढ़ती है। On the other side, manager का जो focus होता है वो structures के ऊपर होता है, अपने goals को पूरा करने के ऊपर होता है, अपने processes पर होता है। तो वो लोगों के बारे में उतना concern नहीं लेता, वो processes का concern लेता है और वो अपने गोल्स का कंसर्न उसको हमेशा बना रहता है कि जो गोल मुझे मिला है वो गोल पूरा होना चाहिए, क्योंकि उसको लगता है कि अगर गोल पूरा होगा तभी मेरा पर्सनल बेनिफिट हो सकता है, अदरवाइज पर्सनल बेनिफिट नहीं होगा। द नेक्स्ट डिफरेंस इज दैट लीडर्स कोच वेयर एज मैनेजर्स डायरेक्ट। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है अगेन, लीडर का रोल क्या है कि वो अपने लोगों को समझता है और उनको समझने के साथ उनकी जो भी क्वेरीज होती है उनको आंसर्स देता है, प्लस उनको हेल्प करता है इन डेवलपमेंट, किसी भी तरह का उनको स्किल्स डेवलपमेंट हो चाहे उनके इंटरपर्सनल स्किल्स को डेवलपमेंट हो, हर चीज में लीडर का अपना रोल होता है। दे सी देयर पीपल एज कॉम्पिटेंट एंड आर ऑप्टिमिस्टिक अबाउट। जो लीडर्स होते हैं वो हमेशा अपने लोगों को कॉम्पिटेंट, मतलब कॉम्पिटेंट का मतलब क्या है, दैट लीडर्स ऑलवेज बिलीव इन देयर पीपल, राइट? वो अपने लोगों में भरोसा दिखाते हैं और हमेशा ऑप्टिमिस्टिक रहते हैं, दे कीप ऑन ऑप्टिमिस्टिक बिकॉज उन्हें लगता है कि उनके लोगों में वो पोटेंशियल है जो वो गोल्स को पूरा कर सकता है, जो उस विजन को रियलिटी में कन्वर्ट कर सकता है। They resist the temptation of telling their people what to do and how to do it. और एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट है,
जो अक्सर मैनेजर होता है या लीडर होता है, इन लोगों में क्या होता है कि इनमें टेम्पटेशन होती है कि कोई शायद अच्छे से काम नहीं कर रहा होगा, मैं जाके उसको बता देता हूँ, मैं उसको गाइड कर देता हूँ व्हाट टू डू हाउ टू डू, मैं उसको गाइड करता रहा हूँ। बट इस टेम्पटेशन को कंट्रोल कर लेता है एक लीडर, लेकिन मैनेजर इस टेम्पटेशन को कंट्रोल नहीं कर पाता है, इसीलिए वो हमेशा टास्क असाइन करता रहता है, रेगुलरली जाके लोगों को गाइड करता रहता है, कई बार उनके सर के ऊपर खड़ा होता है कि आप कर रहे हो या नहीं कर रहे हो, अगर आप नहीं करोगे तो आपको ये प्रॉब्लम आ जाएगी, आपको लोगों को डराता है वो, इस तरह की चीजों, मतलब दे डोंट बिलीव इन इंस्पायरिंग पीपल, दे ऑलवेज बिलीव इन हैंडलिंग पीपल, लाइक दे कंट्रोलिंग पीपल, दैट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। द नेक्स्ट डिफरेंस इज लीडर्स क्रिएट फैंस वेयर मैनेजर्स हैव एम्प्लॉइज। लीडर के पास फैंस होते हैं लेकिन जो मैनेजर्स होते हैं उनके पास एम्प्लॉइज होते हैं, और इन दोनों का डिफरेंस समझना बहुत जरूरी है। लीडर्स हैव पीपल हु गो बियॉन्ड देम फॉलोइंग देम, लीडर्स के पास वो लोग होते हैं जो सिर्फ उनको फॉलो नहीं करते, उनके फैंस होते हैं, उनके प्रमोटर्स होते हैं, उनको अपने आप प्रमोट करते हैं, अपने आप प्रमोट करते हैं, एंड दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट, और हेल्पिंग देम बिल्डिंग देयर ओन ब्रांड, और इस तरीके से गोल भी अचीव होता है और लीडर का अपना ब्रांड भी क्रिएट हो जाता है। एंड दीज फैन हेल्प देम इंक्रीज देयर विजिबिलिटी एंड क्रेडिबिलिटी ऑल्सो। ये फैंस ही हैं, वो लोग ही हैं जो आपके फॉलो करते हैं, वो आपकी विजिबिलिटी को भी बढ़ा देते हैं और आपकी क्रेडिबिलिटी को भी बढ़ा देते हैं, क्योंकि आप उनको पता है कि ये वो पर्सन है जो हमें अपने विजन तक पहुंचा सकता है। ऑन द अदर साइड मैनेजर्स हैव स्टाफ टू फॉलो द डायरेक्शन एंड सीक द प्लीज द, जो मैनेजर के पास लोग हैं वो कैसे लोग हैं, जो बस डायरेक्शंस को फॉलो करते हैं, अपने बारे में सोचते हैं, और उनका पूरा फोकस बस अपने बॉस को प्लीज करना या बॉस की बटरिंग करने में उनका सारा टाइम। तो आई होप कि आपको ये सारा टॉपिक समझ में आ गया हो कि लीडर्स वर्सेस मैनेजर के बीच में क्या डिफरेंसेस होते हैं, मैंने काफी डिटेल में आपको समझाने की कोशिश की है। थैंक्स फॉर वॉचिंग, अगर कुछ भी अच्छा लगा हो तो डू सब्सक्राइब लाइक एंड शेयर। इस पर्टिकुलर पीपीटी को या पीडीएफ को डाउनलोड करने के लिए जो वीडियो डिस्क्रिप्शन में पड़ी है उसको एक बार देख लें नोट्स वाली को, और वहां से आप जाकर ऑर्गेनाइजेशनल बिहेवियर वाले सेक्शन से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा अगर कोई भी टॉपिक आप मुझसे पढ़ना चाहते हैं या कोई भी आपकी क्वेरी है तो डू पोस्ट इन द कमेंट सेक्शन। आई होप यू आर वेल एंड सेफ। थैंक्स फॉर वॉचिंग, अगले सेशन में फिर मुलाकात होगी। बाय।